केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक समेत कई हिस्से बारिश और बाढ़ से बेहाल हैं। भारी बारिश के चलते केरल में कोच्चि एयरपोर्ट को रविवार दोपहर 3 बजे तक बंद करना पड़ा है। कर्नाटक के मंगलुरु में भी 6 उड़ानों का समय बदला गया। केरल में 22,000 से ज्यादा लोग राहत शिविरों में पहुंचाए गए। सरकार ने शुक्रवार को स्कूलों की छुट्टी घोषित कर दी। वायनाड में भूस्खलन होने से 2 लोगों की जान चली गई। एनडीआरएफ ने यहां 54 को रेस्क्यू किया। केरल के 8 और कर्नाटक के 15 जिले बाढ़ की चपेट में हैं। मौसम विभाग ने शुक्रवार को मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र समेत 10 राज्यों में भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया है। केरल, यहां के 8 जिलों में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। 48 घंटों तक बारिश से राहत मिलने के आसार नहीं है। कूनूर, कोची, कोझिकोड, इडुक्की, मलापुरम, तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, आलपुझा, कोट्टायम, एर्नाकुलम, त्रिशूर में भारी बारिश का अलर्ट है। बाढ़ग्रस्त जिलों में 22,000 से ज्यादा लोगों को राहत शिविरों में पहुंचाया गया। भारी बारिश के चलते कोच्चि एयरपोर्ट में पानी भर गया। रविवार दोपहर 3 बजे तक उड़ानें रोकी गईं। 2 दिन में 14 की जान गई। वायनाड जिले के मेपड़ी में भूस्खलन से 2 लोगों की मौत हुई। मलापुरम में घर ढहने से परिवार के 4 लोग मारे गए। गुरुवार से अब तक बारिश से जुड़े हादसों में 14 लोगों की मौत हुई। कोच्चि में 110 मिलीमीटर बारिश होने से प्राचीन शिव मंदिर भी डूब गया। यहां पर फंसे लोगों को निकालने के लिए रेस्क्यू टीम बुलानी पड़ी। कहां कितनी बारिश मिलीमीटर में? कोझिकोड 123, कोच्चि 110, कूनूर 152, पलक्कड़ 305। आंकड़े गुरुवार सुबह 8:30 बजे से शुक्रवार सुबह तक। कर्नाटक, बारिश के चलते 30 में से 15 जिलों में बाढ़ के हालात हैं। राज्य में अब तक 9 लोगों की मौत हो चुकी है। कृष्णा नदी का जल स्तर खतरे के निशान से ऊपर है। 51 तहसीलों में 44,000 लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया। इनमें से 40,000 सिर्फ बेलगावी से निकाले गए। 272 राहत शिविरों में करीब 17,000 लोगों को रखा गया। मौसम विभाग ने शुक्रवार को 7 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया है। यहां अति वर्षा होने का अनुमान है। दूसरी ओर तमिलनाडु में 100 परिवारों को रेस्क्यू किया गया है। ओडिशा में 13 ट्रेनें रद्द की गई हैं। महाराष्ट्र, यहां के 5 जिलों में गुरुवार को भारी बारिश से हुए हादसों में 25 लोगों की मौत हो गई। सांगली में 11, सातारा में 7, पुणे में 4, कोल्हापुर में 2 और सोलापुर में 1 व्यक्ति की जान गई। सांगली में 9 लोगों की मौत बाढ़ग्रस्त इलाके से सुरक्षित स्थान पर जाते समय हुई। उनकी नाव पलट गई थी। सांगली में इस साल सामान्य से 630% ज्यादा बारिश हो चुकी है। बाढ़ग्रस्त इलाकों से करीब 1.35 लाख लोगों को रेस्क्यू किया गया है। यहां 36 रेस्क्यू टीमें लगाई गई हैं। मध्य प्रदेश, बंगाल की खाड़ी में बने मजबूत सिस्टम से भोपाल, खंडवा, होशंगाबाद, धार समेत कई जिलों में गुरुवार शाम से भारी बारिश हो रही है। गुरुवार को खरगोन 203 मिलीमीटर, धार में 204, मंडला में 178, खंडवा में 152, पचमढ़ी में 155, गुना में 115, बुरहानपुर में 102 और भोपाल में 40 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। राजस्थान, मौसम विभाग ने 17 पूर्वी एवं दक्षिणी जिलों में भारी वर्षा की चेतावनी दी है। बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ में अगले 24 घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर भारी और कुछ स्थानों पर अत्यधिक वर्षा होने का अनुमान है। उत्तराखंड, चमोली जिले के पद्मा और फल्दिया गांव में गुरुवार रात बादल फटने से करीब 12 घरों को नुकसान पहुंचा। 1 महिला और बच्ची की मौत हो गई।